जिमी कांदा या सूरन की सब्जी बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही फायदेमंद भी होती है, लेकिन इसके इचिंग सेंसेशन की वजह से सभी इसे बनाने में और खाने में डरते हैं। तो चलिए आज आपको कुछ ऐसे ट्रिक्स बताते हैं जिससे आप बेफिक्र होकर इसकी रेसिपी बना सकते हैं। इसके लिए लेंगे कुछ अमरूद के पत्ते या इमली के पत्ते या फिटकिरी। मेरे पास कुछ अमरूद के पत्ते हैं तो मैंने इसे धो के कुकर में नीचे बिछा दिया। अब इसके ऊपर कटे हुए सूरन को रख दिया, फिर इसके ऊपर एक लेयर और अमरूद के पत्ते को डाला और पानी डालकर 1-2 सीटी बजा लिए। बस इसके बाद क्या, इसकी कोई भी रेसिपी बनाइए और बेफिक्र होकर खाइए। इसके जगह इमली के पत्ते भी ले सकते हैं।